तारीख थी 5 अप्रैल 2001। अगर आप उस समय थे इस धरती पर और दिल्ली में ही रहते थे तो शायद आपने इस घटना के बारे में सुना हो। दिल्ली और उसके आसपास के एरियाज में एक मंकी मैन का डर फैल गया था, जिसकी वजह से लोग रात को अपनी छतों पर सोने से भी डरते थे। और ऐसा ही एक और इंसिडेंट जून 2017 में देखा गया था, जब ये बात बहुत ज्यादा वायरल हुई थी, जिसमें एक आदमी औरतों और लड़कियों की चोटी काट देता था। और इसके कई केसेस पुलिस के पास आए थे। और हैरानी की बात तो ये है कि इन घटनाओं के दौरान ना तो वहाँ पे कोई मंकी मैन था और ना ही कोई चोटी काटने वाला आदमी। इन सारे इंसिडेंट्स को मास हिस्टेरिया कहा जाता है, जहाँ पे कोई भी सोसाइटी किसी भी इलॉजिकल चीज को मानने लग जाती है। ये एक तरह का ह्यूमन बिहेवियर है जो कि पॉपुलेशन डेंस जगहों पे ज्यादा देखने को मिलता है। और ऐसी बातों के तेजी से फैलने के पीछे का कारण स्ट्रेस, हीट वेव्स, इलेक्ट्रिसिटी कट और मीडिया भी है।